समझ रहे हो यहाँ पे किस तरीके से आवाज़ आ रहा है। ये देखिए, मतलब ये इतना आवाज़ आ रहा है तो इसीलिए इरिटेट हो के हम लोग को बुलाया गया है। और बुलाने तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दूं यहाँ पर एक कवर भी एक गलत लगा हुआ है, क्योंकि ये जो है नीचे रहता है, ठीक है, इसमें नाम वाला ऊपर रहता है। और ये देखिए यहाँ पर क्या हुआ है। सबसे पहले आपको देखिए, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल दोस्तों, और आप देख रहे हो कमलेश इलेक्ट्रिशियन चैनल। तो दोस्तों आज की टॉपिक में आपको देखिए एक सीलिंग फैन लगा हुआ है, माउंटेन का हमारा सीलिंग फैन है, और उसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है आपको बताता हूँ। उसमें सीलिंग फैन तो इंस्टॉलेशन किया गया है और बहुत आवाज़ आ रहा है और हिल रहा है। तो सामने वाला का कहना ये है पंखे सही से फिटिंग नहीं हुआ। हम लोग फिटिंग नहीं किए, कोई अलग इलेक्ट्रीशियन आके यहाँ पर फिटिंग किया गया है। तो चलो देखते हैं प्रॉब्लम क्या है पंखे में। वीडियो पे न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस करना ताकि ऐसा से रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहे। तो चलो दोस्तों फैन को चेक करते हैं, फैन किस तरीके से हिल रहा है। तो देखिए दोस्तों फैन लगा हुआ है और इस तरीके से ही फिटिंग है, और सामने वाले कवर भी नहीं लगा है। तो चलो देखते हैं एक बार हम लोग स्विच ऑन करके। और ये BLDC फैन है, तो इसके लिए 5 पे रेगुलेटर को रखना ज़रूरी रहता है। और आप देख सकते हो ये फैन, ठीक है, ये फैन चल रहा है। स्टार्टिंग में हल्का सा झनझनाहट हो रहा है बोल रहे थे, मतलब कुछ देर के बाद हो रहा है, चलने के बाद। समझ रहे हो यहाँ पे किस तरीके से आवाज़ आ रहा है। ये देखिए, मतलब ये इतना आवाज़ आ रहा है तो इसीलिए इरिटेट हो के हम लोग को बुलाया गया है। और बुलाने वाले कौन है देख रहे हो, POP वाले जो हमारे साथ ग्रुपिंग करते हैं ना प्रोफाइल लाइट का, वो हम लोग को बुलाया है, क्योंकि वो फॉल्स लिंक किए ना, और पंखे तो कोई दूसरा इलेक्ट्रीशियन लगा के हैं। तो चलो देखते हैं यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है। और पहले तो आपको फ़ैन बता देता हूँ कौन सा फ़ैन लगा यहाँ पर। और ये फ़ैन हम लोग लगा चुके हैं यहाँ पर, ये देखिए क्रॉम्पटन का, और 2-3 जगह नहीं, कम से कम 10 से 15 जगह लगा लिए। और ये 5 साल वारंटी है और रिमोट कंट्रोल से ये चलता है, ठीक है। तो चलो देखते हैं यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है। ये देखिए इसका रिमोट है, और इससे हाई और स्लो भी कर सकते हैं। हम लोग को रेगुलेटर को घुमाना नहीं, इसीलिए वहाँ पर 5 पे रखना ज़रूरी रहता है रेगुलेटर को। तो चलो देखते हैं प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर फैन पे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दूं यहाँ पर एक कवर भी एक गलत लगा हुआ है, क्योंकि ये जो है नीचे रहता है, ठीक है, इसमें नाम वाला ऊपर रहता है। और ये देखिए यहाँ पर क्या हुआ है। सबसे पहले आपको देखिए फैन कैसा हिल रहा है, देखिए डांस कर रहा है। इसीलिए हम लोग इसके लिए क्या यूज करते हैं, टीपाना। अरे बाप रे, सबसे पहले तो यहाँ देखिए, पहले यहाँ पर देख रहे हो लाइट ऑन कर। इलेक्ट्रीशियन भाई जो पंखे लगाए ना, सबसे पहले तो यहाँ पर बोल्ट लगा दिए, नट नहीं लगाए। देख रहे हो इस तरीके से दुर्घटना होने वाला था। और ये फैन बता दूँ आपको करीब 1 महीने से चला भी रहे इन लोग, और इसका डस्ट हो गया, देख रहे हो फैन देख रहे हो। तो ये करीब 1 महीने से इन लोग यूज भी कर रहे थे। इतना शोर शराबा हुआ तो सामने वाले को फ़ोन आया था POP वाले को, तो बोले POP वाले को फ़ोन किया गया था, इतना आवाज़ आ रहा तो POP गलत कर दिए। तो हम लोग को बुलाया गया, फिर से हम लोग पे चेक करें तो यहाँ पर प्रॉब्लम निकल गया। यहाँ पर नट नहीं लगा है, और ये दोनों कवर को भी लगाना है, ठीक है। तो इसको हम लोग को देख रहे हो कैसा यहाँ पहले उतारना पड़ेगा, क्योंकि ये जो है नट बोल्ट और सामने वाला बोल रहा दोनों केप लगाना है अपने को। तो केप कैसे दोनों लगेगा, चलो हम आपको बताते हैं। एक हमारे वीडियो नहीं देखे हो तो हमारे YouTube चैनल पे जाओ, क्रॉम्पटन का हम लोग रिमोट कंट्रोल वाला फैन लगाए ना, उसको तरीका कैसे यूज किए वैसे यहाँ भी हम लोग करने वाले हैं। तो सबसे पहले फ़ैन को चलो रिमूव करते हैं, और ये कनेक्शन लोग खोल के यहाँ पर आपको बताते हैं कैसा इसको फिटिंग करना है सही तरीके से। तो चलो फैन को निकाल लेते हैं। ये तो कुछ लगा ही नहीं, तो निकालेंगे क्या, एक ही नट ऐसा निकालें, और ये फैन निकल गया। तो चल इसको नीचे रख दे भाई पहले तो। और सबसे बड़ी गलती एक और आपको बताता हूँ, यहाँ पर किस लिए फ़ैन हो भाई साहब, फ़ैन लगाए तो यहाँ पर केप क्यों नहीं लगाए। ये देख रहे हो यहाँ पर इसका रोड देखिए, ये फैन रोड जो हमारा करीब 6 इंची का है। तो हमारा जो फैन रोड है ये करीब अपने को चाहिए रहता है 1 फीट और 10 इंच करीब, और ये है हमारा करीब 6 इंच 7 इंच करीब।
तो अपने को ना ये डंडी तो लंबे चाहिए और नहीं होगा तो ये देखिए इसको हम लोग चेंज कैसे करेंगे, इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करेंगे। सामने वाला इसलिए 2 केप नहीं लगाए, तो इसको हम लोग को सॉल्व करना है, दोनों केप लगाना है, एक नीचे वाले एरिया का पहले लगाना है, उसके बाद ऊपर वाले का। तो चलो पहले कवर लोग को रिमूव कर लेते हैं और ये स्क्रू लोग को वायर लोग को बाहर करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा पंखे का ब्लेड लोग में डिजाइन था ना, तो डिजाइन में नट ही नहीं लगाया था सामने वाला ने, तो इसमें नट लोग को टाइट करेंगे तब इसका आवाज़ हुई जो है हमारा साउंड बंद हो जाएगा। अभी 2-3 कारण तो निकल ही गया प्रॉब्लम, तो इसको चलो सॉल्व करते हैं। आंटी साफ कर दे रहे हैं, पंखे 1 महीने से यूज भी कर लिए इन लोग, 1 महीने से ना। तो इसका जो है पाइप हमारे को जो है मतलब डंडी तो छोटा है, तो हम लोग इसका प्लानिंग क्या कर रहे हैं आपको बताते हैं। एक ही केप लगाने वाले हैं और इधर हम लोग क्या करने वाले हैं, इसको ऊपर लेंगे, ठीक है, सीलिंग को। देखिए यहाँ पर 7 इंच का रोड है और यहाँ पर 2 केप लगना तो पॉसिबल नहीं है, नहीं तो केप लोग को काटना पड़ेगा। करीबी देखिए ये जो हमारे फैन पे मिलता है, तो रोड देखिए कितना रहता है, ये करीब 1 फीट का रहता है। देखिए वहाँ से वहाँ देखिए 1 फीट है और ये केप लोग का हाइट करीब 5 इंच है, तो 5-5 10 इंच तो ऐसे ही हो गया। तो हम लोग अभी सोच रहे हैं एक ही तरफ का नीचे का डाउन वाला केप लगाएंगे, ये क्राउन का हम लोग छोड़ देंगे, ठीक है। तो चलो इसको वैसे ही करेंगे और 2-3 जगह ऐसा गलती हो ही जाता है। तो ये फॉल सीलिंग जब भी होता है तो ये पाइप को लो भी नीचे कराना है और उसके बाद इस तरीके से डिजाइन वाला फैन लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा। तो चलो इसको प्रॉब्लम तो मिल गया, सॉल्व कर ही देते हैं। अब छोटा करेंगे इसको, इसका साइज, ठीक है। ये रोड भी लगाना है, ये नहीं लगाया था सामने वाला, ये पाइप के अंदर इसको इंसर्ट करना रहता है। तो चलो ये मनीष भैया का कहना ये है दोनों केप लगाओ, जो भी हो, सामने वाले का रिक्वायरमेंट है, तो इतना छोटा में तो नहीं होगा। फिर चलो कोशिश करते हैं, ऐसा कोशिश करने से काम तो हो ही जाएगा ऐसा। देखिए यहाँ पर हम लोग टॉप वाला लिए और ये बीच एरिया में हम लोग सेंटर ले लेते हैं, इसको काट देते हैं। इसको लगाना ज़रूरी है, नहीं तो ये जो है ये केप जो है नहीं लगने वाला, ठीक है। क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि ये देखिए ये रोल है और ये स्क्वायर है, तो स्क्वायर में हम लोग को उसका डिजाइन जो है लगाना ज़रूरी है। तो चलो इसको कटिंग करते हैं अभी। भी है ना, आज नया इलेक्ट्रीशियन लेके आए होंगे। इसको कटिंग करिए 2 भाग में और इससे डिजाइन क्यों बना है आपको पता है, यहाँ पर लॉक है इसका, तो लॉक में ये फंस जाएगा, ठीक है। ये चलो और ये हो गया। और एक और तरीका लगाना भी, अभी तो कंटिन्यू बने रही, आपको बताते हैं क्या तरीका है। इसको चलो अंदर डालते हैं पहले, रोड के अंदर। तो चलो इसको अंदर डाल देते हैं और इसको जो है हम लोग को सेटअप करना है ऊपर। तो ये हो गया। उसके बाद ये देखिए ये क्राउन वाला जो नाम लिखा है तो ऊपर रहेगा, ठीक है। तो इसको भी हम लोग डालते हैं नोपी को और इसको हम लोग को सीधा सेंटर में लगा के करना है, नहीं तो ये केप नहीं लगेगा। देखिए कसनाट देखा तो देखिए ये सामने वाले ने ये वाला नहीं लगाया था और ये अंदर का जो है रोड के लिए भी नहीं लगाया था। तो देखिए इसको प्लानिंग कर ली अपन और इसको फुल टाइट कर लेते हैं, ठीक है। और ये नीचे आ रहा है ना, तो इसके लिए भी हम लोग प्लानिंग करते हैं। आपने देखिए इसको लटकाने के लिए लगाए थे, ठीक है। और ये हो गया। उसके बाद देखिए हमारे पास क्या है, ये एक और है, ठीक है। तो इसको हम लोग को मेजरमेंट लेना है कितना लगना है, ठीक है। तो ये हम लोग क्या करने वाले हैं, इधर हम लोग कटिंग करने वाले हैं, इसको कटिंग नहीं होल करेंगे, ठीक है। तो चलो ये हम लोग सेटअप देख लेते हैं कितना में जा रहा है और कितना होल करना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से ये इनको चाहिए था डबल केप और आवाज़ आ रहा वो भी अपने को बंद करना है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर तो हो गया लोचा, दिखाता हूँ आपको, देखा ये दोनों केप लगने के बाद हम लोग का जगह बच रहा है कितना, देख रहे हो, टोटल 1 इंच करीब बच रहा है। और हम लोग को वायर भी बाहर करना है, तो उसके लिए हम लोग को एक दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा और इसको हम लोग को कटिंग करना पड़ेगा, नहीं तो ऊपर वाले देखिए जो कैनोपी केप में हम लोग यहाँ पर कटिंग कर दी वायर आने के लिए, क्योंकि ये वायर यहीं पर एडजस्ट नहीं हो पा रहा है, जगह हमारा एक ही जगह हो रहा है, तो हम लोग दोनों तरफ निकाल लिए, ठीक है। और इसको हम लोग को होल भी करना है,
चलो आपको बताते हैं कैसा क्या होल करने वाले हैं। नहीं तो देखिए यहाँ पर हम लोग मार्किंग किए। क्यों मार्किंग किए पता है आपको? यहाँ पर हम लोग होल करने वाले हैं दोनों तरफ। तो चलो यहाँ पर ड्रिल लेते हैं और इसको होल कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, दोनों तरफ हम लोग केप को होल कर दिए। होल करने का कारण आपको पता चल ही गया होगा यहाँ पर। तो देखिए दोनों तरफ होल कर दिए हम लोग। होल क्यों किए पता है आपको? यहाँ पर हम लोग को नट लगाने नहीं बन रहा है, तो हम लोग पंखे और वेयरिंग करके बाहर से हम लोग एलेंकिन, देखिए सेटअप हो गया और इसको हम लोग को टाइट कर लेना है, ठीक है। तो चलो ये फिटिंग हो गया और इसके बाद हम लोग इसको वायर को साइड से बाहर निकालने वाले हैं, ठीक है। कौन करेगा? तो चलो यहाँ पर वायरिंग करते हैं, उसके बाद अपने को फिटिंग करना है, क्योंकि दोबारा अपने को जगह नहीं मिलेगा वायर जोड़ने के लिए यहाँ। तो बहुत दिक्कत जा रहा है यहाँ पर नट लगने के लिए। देखा पेचकस से। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर हम लोग सेटअप कर दिए। देख रहे हो यहाँ पर करीब 2 mm 3 mm का जगह है और यहाँ पर नट बोल्ट भी फिटिंग करना है, तो इसीलिए हम लोग दोनों तरफ से होल कर दिए और पाना से हम लोग टाइट कर लेंगे, ठीक है। तो चलो आपको करके दिखाते हैं कैसे ये करने वाले हैं इससे, ठीक है, क्योंकि हाथ तो अंदर नहीं जाएगा अपना। तो इसको क्या करेंगे हम लोग सिंपली यहाँ पर फिटिंग कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। और अभी हम लोग इसको सेटअप करने वाले हैं। तो इस तरीके से ये टेक्निक यूज करके इसको अंदर लेने वाले हैं अपन। कहते हैं गिरेज के पीछे के इसको। तो देखिए दोनों तरफ हम लोग फुल टाइट कर दिए, इसीलिए हम लोग होल किए थे। इसका एक और वीडियो डला हुआ हमारे यूट्यूब चैनल पे, आप जाके देख सकते हो। और उसके बाद हम लोग लॉक पॉइंट लगा रहे हैं। लॉक पॉइंट लगाना ज़रूरी है, नहीं तो यहाँ पर हल्का सा कुछ दिक्कत आएगा तो ये बाहर हो जाएगा, इसीलिए हम लोग लॉक पॉइंट भी बैठा दे रहे हैं, ठीक है। ये देखिए हल्का सा लॉक, तो लॉक भी लगा दिए, फाइनल हो चुका। और देख लेते हैं यहाँ पर कोई कहीं पर टकरा नहीं रहा है। और कितना डिफ़िकल्ट था आप देखे ना, ये कैसा था और अब कैसा हुआ। और ये हिल नहीं रहा, देखिए अब हिलेगा तो ऊपर से। अब पंखा चालू कर देंगे। तो अभी हम होल दिख रहा होगा आपको, ख़राब दिख रहा होगा गंदा, तो हम लोग इसमें एब्रो टेप लगा देंगे। दोस्तों फाइनल देखिए यहाँ पर एक टेप लगा दी हम लोग, एब्रो टेप वाइट कलर का रहता है तो और काफ़ी अच्छा रहता है। तो चलो कोई बात नहीं, इतना में तो पहले से कैसा दिख रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। चलो फैन अभी ऑन करके देखते हैं कैसा चलता है। अभी ऑन हो गए, तो चलो हमारे पास रिमोट आ गया और ऑन करके देखते हैं। और डायरेक्ट 5 पे रखते हैं इसको, ठीक है। हल्का सा स्लो आएगा क्योंकि ये BLDC फ़ैन है, स्टार्टिंग लेता है उसके बाद ये चलता है। तो चलो देखते हैं ये कैसा आवाज़ आ रहा है कि नहीं। पहले कितने 3 में था ना, पहले कितने? अभी 5 में था, अभी 3 में। तो देखिए अभी 3 पे किए, अभी 4 पे रखते हैं। जब भी हम लोग इसको जैसे कि हम लोग बढ़ाना रहेगा ना, तो एक इंडिकेटर शो होगा और आवाज़ आएगा हल्का सा टिक करके। देखिए 5 आया और ये इधर स्पीड हो गया। तो फाइनल दोस्तों यहाँ पर फैन का आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रहा है। हम देखते पूछ लेते हैं सामने वाले को ही। अभी हम लोग तो ऐसा लग रहा है आवाज़ नहीं आ रहा है और हवा तो बढ़िया आ रहा है। देखिए पॉलीथीन कैसा हिल रहा है, मतलब इससे समझ जाओ अपने को हवा अच्छे से मिल रहा है। और था ना, तो आपको क्या बताएं, आप सुने होंगे स्टार्टिंग में देखे होंगे तो समझ आ गया क्या क्या प्रॉब्लम था। सबसे पहले केप नहीं लगा था, उसके बाद दोनों केप लगाए। और एक सबसे बड़ी गलती हो गया था, वहाँ पर नट बोल्ट आप देखे थे ना, तो वहाँ पर नट बाहर था, नहीं था, बस बोल्ट लगा था। कभी भी पंखा ये गिर जाता। 1 महीने से इन लोग यूज कर रहे हैं, फिर भगवान की दया से भी गिरा नहीं, फिर नहीं तो यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाता। फैन ऑन रहता है, हम लोग कहीं से भी हम लोग ऑन ऑफ कर सकते हैं। अभी बंद है अभी, ठीक है। तो अभी देखिए हम लोग 2 पे रखते हैं और ये 2 पे देखिए घूमना चालू हो गया।
उसके बाद 3 पे, ये 4 पे और ये 5 पे। तो फाइनल दोस्तों ये देखिए, इसी के नाम इसलिए क्राउनटन का साइलेंट प्रो है और इसमें साइलेंट रहता है। तो साइलेंट तो नहीं था पहले, इतना बहुत ज़्यादा ही आवाज़ आ रहा था इसका। फाइनल यहाँ पर हमारा फैन इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल रहा, बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है और अच्छे तरीके से वर्क हो रहा है। और दोनों केप लगाने के बाद अच्छे से सुंदर भी दिख रहा है ये फ़ैन। और इसका परचेज़ करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, आप जाके इसको परचेज़ कर सकते हो ऑनलाइन पर। तो दोस्तों आप सोच रहे होगे ना कितने प्राइस का है, तो मैं आपको उसमें आपको बता दूंगा डिस्कशन में, आप देख सकते हो जाके। इसका प्राइस रेटिंग भी मेंशन कर दूंगा कि आप इंस्टॉलेशन करते हो तो एक ध्यान पहले देना, फैन रोड लंबे रखना है, ठीक है, तब जाके इंस्टॉलेशन होगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा था कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगे दोस्तों चैनल को जल्दी सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि ऐसा रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहे। और फेसबुक पेज में देख लो तो चैनल को जल्दी फॉलो, ताकि ऐसा रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहे। तो जल्द दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय जगन्नाथ।